पाट उन्निस कहानी लेखन स्टोरी राइटिंग एक शेर और चूहा किसी जंगल में एक शेर रहता था एक दिन वह बड़े मजे से सो रहा था तब ही पास के बिल से एक चूहा निकल कर शेर के शरीर पर उचल कूद करने लगा चूही की उचल कूद से शेर की नीम तूट गई शेर ने चूहे को अपने पंचे में पकड़ लिया वह आग पपूला होकर चूहे से बोला अरी तुष्ट तुझे भई नहीं लगा? अभी तुझे खतम कर देता हूँ चूहे ने शेर से किड़गिडा कर कहा ये चंगल की राचा मैं आपकी प्रचा हूँ दया करके मुझे छोड दीचे एक ना एक दिन मैं भी आपकी काम आऊँगा चूहे की बात सुनकर शेर हस पड़ा उसने कहा शरार्ती होने के साथ साथ तुझे बढ़ बोला भी है तु मेरे किस काम आएगा? फिर भी दया करकी शेर ने उसे छोड दिया इस खटना की काफी दिनों बात एक दिन शिकारी के फैलाए हुए जाल में शेर फस गया शिकारी प्यासा था वह पास के काम में पानी लेने चला गया जाल में फस कर शेर तहाड ने लगा शेर की तहाड सुनकर चूहा बिल्ग से पाहर निकलाया उसने शेर को पहचान लिया और सोचा शेर के उपकार का बदला चुकाने का इससे बढ़िया मौका फिर नहीं मिलेगा वह अपने नुकीले पैने दातों से जाल कुतरने लगा थीरे थीरे चूहे ने चाल कुतर दिया शीर चाल से पाहरा गया उसने चूहे को धन्यवाद दिया दोनु में गाड़ी मित्रता हो गई किसी काउं में रामू और दीनू दो मित्र रहते थे दोनु मित्रों में बहुत खनिश्टता थी एक दिन तोनु मित्रों ने पाहर जाकर धन कमानी का निश्चे किया बाहर जाने से पहले उन्होंने प्रतिज्या की कि वे एक दूसरे की सहायता करेंगे तथा दुख सुप में साथ निभाएंगे चलते चलते वे एक खने जंगल में पहुँचे जंगल पोहट डराफना था जंगल में अनीक हिन सत्मशू रहते थे वे जंगल से गुजर ही रहे थे कि अचानक उन्ही एक जंगली फालू आता हुआ दिखाई पड़ा फालू को देख कर तोनों मित्र खबरा गए रामू पेड पर चड़ गया दिणू पेड पर चड़ना नहीं जानता था वह चल्लाता रहा पेड पर चड़ने में मेरी मदद करो रामू पर दिणू के चल्लाने का कोई प्रभाव नहीं पड़ा इतने में फालू निकाटा गया दिणू छट से जमीन पर लेट कया और उसने अपनी सास रोक ली भालू वहां आखर उसके कान के पास सूनने लगा और उसे मरा हुआ समझकर वहां से चला गया भालू के काफी दूर निकल चाने पर रामू पीड से उत्रा और तीनू से कहने लगा मित्र तुम कुशल से तो हो भालू तुम्हारे कान में कुछ कह रहा था उसने तुमसे क्या कहा दीनू ने मुस्कुराते हुए रामू से कहा भालू मुझसे कह रहा था कि जो मित्र विपत्ती में काम ना आय ऐसे मित्र पर कभी विश्वास न करो